मैं आपका होस्ट सियाद गुलजार इस वक्त सियालकोट में मौजूद हूँ और आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि हम उस मकाम पर खड़े हैं कि जहाँ से आप वीडियो के पीछे देख रहे होंगे ये इंडिया से आने वाला वो पानी है जो इस वीडियो के पीछे आप देख रहे हैं। और आज मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरह से इंडिया से आने वाला पानी या ये टेक जो है यहाँ से रेत हासिल की जाती है ताकि घर को तमीर किया जाए। लेकिन इससे पहले आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। इस वक्त मैं इस डेक पर मौजूद हूँ और ये इस डैम्पर के ड्राइवर मोहम्मद कैसर हैं जो इस डेक से रेत लेकर डिफरेंट मकाम पर जाते हैं। और आप यहाँ पर एक बड़ा डैम्पर खड़ा जो है वो देख सकते हैं। और ये डेक या इस डेक का पानी इंडिया की सरजमीन से पाकिस्तान में दाखिल हुआ। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि ये किस तरह से डेक से रेत जो है वो लोड की जा रही है। और ये दरिया रावी की एक निकलने वाली शाख है जहाँ से लोग रेत जो है उसको और डिफरेंट जगहों पर लेकर जाते हैं। और आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि ये पानी दरियाए रावी से आने वाला पानी